नमस्कार, सुस्वागतम। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी चैनल ब्राइट 02 राइड पे। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं अनबॉक्सिंग, और वो भी कर रही है मेरी प्यारी प्यारी मम्मा, प्यारी माँ मम्मा। यस, मम्मी के हाथों अनबॉक्सिंग हो रहा है ब्लू आर्मर C30 इंटरकॉम का। एक तो हमारे पास था, एडिशनल एक और आ गया है ब्लू आर्मर C30 इंटरकॉम, जो हम दोनों को बहुत ज्यादा पसंद है और इसका हमने पूरा पैसा वसूल किया बॉस। इस वाले इंटरकॉम में वैसे तो बहुत सारी अच्छी बात है, लेकिन कुछ अच्छी बातें जैसे जिन लोगों ने लिया है उनको तो पता होगा, बट जिनके पास नहीं है उनके लिए बता दूं। एक तो ये है कि ये करीब करीब 20 लोगों के साथ जिनके पास ऐसा कोई इंटरकॉम है उनको कनेक्ट कर सकते हैं। मतलब एक साथ में 20 राइडर है तो उनको ये कनेक्ट कर सकते हैं। दूसरी अच्छी बात ये है कि ये वाटरप्रूफ है, और तीसरी सबसे जरूरी बात, बैटरी बैकअप। भाई साहब, हमने जो यूज किया है ना, हमने 16 घंटे तक चलाया है। मतलब यू जस्ट थिंक, पूरा दिन यूज करो, कुछ नहीं होता है। 2 घंटे चार्जिंग में रखो, फिर फुल चार्ज। मतलब कि ये हाईली रिकमेंडेड है अगर आपको भी लेना है। दूसरी बात ये है कि इनकी सर्विस भी बहुत अच्छी है। तो यहाँ पर हो गई इसकी अनबॉक्सिंग। अब एक एक पेज जो है वो मम्मी पीछे कर रही है, ये आप देखिए। सबसे पहले तो ये है इसका यूनिट, और ये स्पंज दिख रहे हैं जो एक्स्ट्रा दिए हुए हैं। इसके साथ में आपको मिलेगा एलन की है, माइक है, हेलमेट के अंदर जो स्पीकर लगते हैं वो आएंगे, और ये इसका मैनुअल रहा, किस तरह से आपको इसको फिट करना है, फिक्स करना है, वो भी बताते हैं। ये बाकी की चीजें आप देख सकते हैं, जैसे कि आउटर यूनिट को लगाने के लिए जो माउंटिंग है वो दिया गया है। ये है हमारी प्यारी प्यारी मम्मा, नटखट मम्मा। बाकी की जानकारी आपको गूगल पे भी मिल सकती है। थैंक यू।